हे गाइस, दिस इज शाहनवाज और आप देख रहे हैं टेक बॉय शान यूट्यूब चैनल। सो गाइस, आज की इस वीडियो में बात करने वाला हूँ नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट या फिर नो कॉपीराइट म्यूजिक के बारे में, जो आप अपनी वीडियो में ऐड कर सकते हैं बिना किसी टेंशन के। मैं इस वीडियो में ऐसी ट्रिक बताऊंगा जहां से आप एकदम फ्री में कोई भी साउंड इफेक्ट या कोई भी म्यूजिक अपनी वीडियो में ऐड कर सकते। तो इससे पहले गाइज, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं, पहली बार आए, तो इस वाले रेड बटन को दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस बेल आइकन को प्रेस जरूर करिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सो गाइज, अगर आप भी मेरी तरह एक यूट्यूबर है और आपका कोई फिटनेस से रिलेटेड चैनल है या फिर आप ब्लॉगिंग करते हैं या फिर आपका कोई भी कुकिंग से रिलेटेड कोई भी चैनल है, तो आपको अच्छे से इस चीज़ की नॉलेज होगी कि हमें अपनी वीडियो को अट्रैक्टिव और इम्प्रेसिव बनाने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है एक साउंड इफेक्ट की या फिर एक म्यूज़िक की। तो गाइज, होता क्या है, कुछ न्यू यूट्यूबर ऐसे हैं या फिर हम कह सकते हैं कि कुछ लोग ऐसे जो अपना यूट्यूब चैनल बनाने की अभी प्लानिंग कर रहे हैं या फिर बनाने वाले हैं। तो गाइज, उनको ना इस चीज़ की नॉलेज नहीं होती। बस वो क्या करते हैं, अपनी कोई भी यूट्यूब वीडियो बनाएंगे, उसमें कोई सा भी म्यूज़िक कहीं से भी यूट्यूब से डाउनलोड करेंगे या कहीं से भी डाउनलोड करके ऐड कर देंगे। और फिर बाद में प्रॉब्लम क्या होती है, या तो उनकी वीडियो पर कॉपीराइट क्लेम आएगा, वो तो आएगा ही, कंफर्म है। अगर आप किसी का सॉन्ग यूज़ करेंगे तो 100% आएगा ही, या फिर उनको कॉपीराइट क्लेम आ जाता है। तो उसके बाद वो लोग इधर उधर भागते फिर परेशान होते कि भाई हमारे चैनल पे ये हो गया, हमारे चैनल पे क्लेम आ गया। सो भाई, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपका भाई इस वीडियो में बताएगा कहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं नो कॉपीराइट सॉन्ग और नो कॉपीराइट साउंड इफेक्ट। वहां से आप डाउनलोड करेंगे तो आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आप अपनी वीडियो में कहीं पर भी ऐड कर सकते हैं नो कॉपीराइट साउंड या फिर नो कॉपीराइट म्यूजिक। और राइट गाइस, तो मैं इस वीडियो में आपकी सारे कन्फ्यूज़न दूर कर दूंगा और एकदम कंप्लीट नॉलेज इस वीडियो में आपको मिलने वाली है। तो गाइस, अगर अभी तक आपने मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपने इंस्टाग्राम का लिंक दे दिया हुआ, तो वहाँ से जाकर आप भाई को फॉलो कर सकते हैं। इसी तरह से आपको टैग से रिलेटेड टिप्स एंड ट्रिक मिलते रहेंगे। सो गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए चलो आपको बता देता हूँ कहाँ से आपको डाउनलोड करना है साउंड इफेक्ट और म्यूजिक, वो भी बिना किसी कॉपी। तो चलिए गाइस, शुरू करते हैं। ऑलराइट भाई लोग, तो सबसे पहले आपको ओपन कर लेना है अपना क्रोम ब्राउज़र। तो मैंने यहाँ पर अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लिया है। तो यहाँ पर हमें सबसे पहले सर्च करना है यूट्यूब लाइब्रेरी। ओके गाइस, तो यहाँ पर आप सर्च करेंगे यूट्यूब लाइब्रेरी। तो यूट्यूब लाइब्रेरी करने के बाद इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो दोस्तों, पेज ओपन होने के बाद सबसे पहले हमें क्या करना है, यहाँ पर जो 3 डॉट है ऊपर की साइड में, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और अपने मोबाइल को हम डेस्कटॉप साइट पे चालू कर लेंगे। तो उसके लिए हमें डेस्कटॉप साइट पे चालू करने के लिए क्या करना है, यहाँ पर जो आप देख रहे हैं डेस्कटॉप साइट, यहाँ पर हमें टिक कर देना है। ओके, तो अभी जो हमारी यूट्यूब लाइब्रेरी है डेस्कटॉप साइट पे ओपन होगी, सेम टू सेम डेस्कटॉप के जैसा। ओके, तो अभी हमें क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा हम इसको जूम करेंगे। ओके, जूम करने के बाद थोड़ा यहाँ पर जूम करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हो फर्स्ट में जो लिखा है ऑडियो लाइब्रेरी यूट्यूब, तो यहाँ पर हमें क्लिक करना है। ओके, तो गाइस, क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं इस तरह का पेज हमारे सामने ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं सो गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं फर्स्ट में है फ्री म्यूजिक और सेकंड में है साउंड इफेक्ट। तो हमें इस टाइम फ्री म्यूजिक तो चाहिए नहीं, तो हमें यूज़ करना है साउंड इफेक्ट। तो साउंड इफेक्ट पर यहाँ पर क्लिक कर देंगे। ओके गाइस, तो साउंड इफेक्ट में क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं मैंने थोड़ा जूम कर दिया है अपनी स्क्रीन को। यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे साउंड इफेक्ट मिल जाएंगे जो आप रैंडमली अपने वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। सो गाइस, दूसरा एक चीज़ और मैं आपको यहाँ पर बताना चाहता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं कैटेगरी। तो यहाँ से हम कैटेगरी में सेलेक्ट कर लेंगे जो हमें चाहिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कैटेगरी में यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। फर्स्ट में आप देखेंगे अलार्म्स, एम्बिनेंस, एनिमल, कार्टून, कवर्ड्स, डूर, यानी किस टाइप का आपको यहाँ पर साउंड इफेक्ट चाहिए। अगर आपको कार्टून का चाहिए तो यहाँ पर कार्टून का मिल जाएगा, हॉरर साउंड इफेक्ट चाहिए हॉरर मिल जाएगा, ऑफिस साउंड इफेक्ट चाहिए, स्पोर्ट्स का चाहिए, ट्रांसपोर्टेशन का चाहिए, वाटर का चाहिए, वेपन का चाहिए, सब आपको यहाँ पर कैटेगरी वाइज A to Z यहाँ पर आपको मिल जाएंगे साउंड इफेक्ट, वो भी एकदम फ्री। तो गाइज, यहाँ से आप अपनी वीडियो में कोई सा भी साउंड इफेक्ट जो आप यूज़ करना चाहते हैं
बिना टेंशन के कोई भी आप यहाँ से साउंड इफेक्ट अपनी वीडियो में ऐड कर सकते हैं और 100% आपको कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा, ना कोई कॉपीराइट क्लेम आएगा आपकी वीडियो के ऊपर। सो गाइज फ्री म्यूजिक और साउंड इफेक्ट ये यहाँ से आपको फ्री में एकदम मिलता है। ये यहाँ से सब यूट्यूब आपको फ्री में देता है, यहाँ से आप यूज़ कर सकते हैं। सो गाइज आई होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ऑलराइट गाइज, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।